एक सूखी झील की दरारों में एक नन्हा कमल का बीज हवा से आ गिरा। आसपास बस धूल और पत्थराई मिट्टी थी। बारिश का नामो निशान नहीं था। पास ही एक बूढ़ा कछुआ रोज अपनी पीठ से कुछ बूंदें पानी की गिरा देता। धीरे धीरे उस बीज ने अंकुर फोड़ा और सालों में वहां एक सुंदर कमल खिला। पक्षी उसके पास मंडराने लगे और झील फिर से जीवंत हो उठी। कछुआ रोज उस फूल के नीचे विश्राम करता, लेकिन एक सूखा आया और झील फिर दरक गई। कमल मुरझा गया। कछुआ यह सब देखकर बहुत उदास हो गया। कुछ समय बाद वहीं से एक नया कमल अंकुरित हुआ। कछुआ मुस्कुराया और उस पर पानी डालने लगा और उसके बाद रोने लगा, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं